এগুলো প্লাস অন আছে रे आरंभ। सो दोस्तों आज हम मेरा नाम है सोनूरन और प्यार से लोग हमें राहुल क्लच स्टार बुलाते हैं। तो आज ये राहुल क्लच स्टार की तरफ से आप देखिए चिकन बनाना कितना ही आपके लिए बहुत ही आसान होगा। तो आप भी मेरे चिकन आप थोड़ा देखिए और देख के अभी मज़ा लिए, ताकि आप भी पहली बार कभी बनाएंगे तो आपको बनाने में बहुत आसान होगा। तो देखो, जब हम चिकन बनाते हैं तो अगर 1 किलो चिकन हो तो हमें आधा किलो प्याज चाहिए। जो आप प्याज देख रहे हैं, प्याज आधा किलो चाहिए। उसके बाद में 2-3 टमाटो भी चाहिए, यानी कि बिलाती भी मिक्स करना चाहिए। उसके बाद में आता है आलू, जिसे बोलते हैं पोटैटो। हम ये भी मिक्स कर सकते हैं। 1 किलो चिकन पे हम 2-3 आलू भी डाल सकते हैं। उसके बाद में आप ये देख रहे हैं ग्रीन चिली, ये ग्रीन चिली भी मिलाना चाहिए। उसके बाद में ये जो आप तेल देख रहे हैं, ये तेल, इन सब चीज़ों की बहुत ही ज़रूरत होता है। उसके बाद में हम ये सबको इकट्ठा करके हम इसे पहले हम भूंज लेते हैं अपने कढ़ाई पे। उसके बाद में हमारा जो होता है पेस्ट देख रहे हैं आप, गार्लिक और जिंजर पेस्ट, ये जिंजर पेस्ट को हम एक साथ सबको मिला के हम एक पेस्ट बना के हम इसको भुंजड़ी करते हैं। उसके बाद में हम ये अपनी तरीके से हम ये चिकन बनाते हैं। अगर हम जब चिकन बनाते हैं तो कॉल काटिए कॉल। अगर चिकन हमारा अगर हो भी गया और जब हम खाने जाते हैं तो हमको ये सलाद आप देख रहे हैं, सलाद के साथ अगर खाए तो हमारा टेस्ट कुछ अलग टाइप का होता है। सो दोस्तों, ये तो अभी थ्योरी है, हम कुछ ही घंटों के बाद में हम प्रैक्टिकल करेंगे। तो सो दोस्त, आप थोड़ा इंतज़ार कीजिएगा। अभी तो ये हमारा आपका क्या क्या चीज़ हम सब दिखा दे रहे हैं। हम जब प्रैक्टिकल करेंगे तभी आपको हम वो दिखाएंगे। तो सो गाइस, हमारा जितना भी अच्छा लगे आपको, प्लीज़ आप डिस्क्राइब करें। इतना ही है हमारी तरफ से। बाय। दूसरा वीडियो देखने का इंतजार करिए। हाँ ठीक है। और दोस्तों, ये आपसे कहना चाहूँगा, ये तो हमारा जो थ्योरी का है। आप दूसरा वीडियो देखने के लिए आप इंतजार कीजिए। हम बहुत ही तुरंत हम बना के आपके सामने हम भेजेंगे। उसके बाद में आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें।